नमस्कार साथियों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल वेदर अपडेट इंडिया पर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आने वाले आगामी 4 दिनों में बिहार के समूचे हिस्सों पर किस प्रकार का मौसम रहेगा। कृपया करके वीडियो के अंत तक बने रहें, तभी आपको मौसम के बारे में सटीक जानकारी मिल पाएगी। और अपने ज़िले और क्षेत्र का नाम कमेंट करके बताएं कि आप कहाँ रहते हैं। अभी हम मौसम के ऊपर चर्चा करें तो 9 जुलाई के दिन देखिए मौसम में ये परिवर्तन देखने को मिलेंगे कि नेपाल से जो सटे हुए इलाके हैं, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, श्योपुर, गोपालगंज, सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, इन भागों पर हल्की से लेकर मध्यम और कुछ भागों पर तेज बारिश गरज चमक के साथ देखी जाएगी। फिलहाल दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून का कमजोर प्रदर्शन बिहार के भागों पर देखा जा रहा है। इससे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लोग निराश और गुस्से में बने हुए हैं। तो 9 जुलाई के दिन देखा जाए पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका के भागों पर मौसम साफ रहेगा। गया, नवादा, कैमूर के आसपास के भागों पर भी शुष्क मौसम रहने की संभावना है और उमस भरी गर्मी तेजी से पड़ती रहेगी। 10 जुलाई के मौसम के बारे में बात करेंगे। 10 जुलाई के दिन आप लोग देख सकते हैं कि धीरे धीरे बारिश की संभावनाओं में इजाफा होने की आशंका है। पूर्वी बिहार के भागों पर मौसम में काफ़ी ज़्यादा सक्रियता देखने को मिलेगी। कटिहार, भागलपुर, बांका, पूर्णिया के भागों पर गरज चमक के साथ लगभग 50 मिलीमीटर तक तेज बारिश होगी। हालांकि नेपाल से सटे हुए इलाकों पर मौसम साफ रहेगा। पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मधुबनी के आसपास के भागों पर मौसम साफ रहेगा। श्योपुर, अररिया, किशनगंज, दरभंगा, समस्तीपुर, सहरसा, मधेपुरा, इन भागों पर हल्की वर्षा हो सकती है। कुछ भागों पर तेज बारिश होगी। साथ ही साथ देखा जाए तो रोहतास से लेकर औरंगाबाद, गया, नवादा, बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा के आसपास के भागों पर भी गरज चमक के साथ मध्यम से तेज बारिश का दौर देखा जा सकता है। और तापमान के बारे में बात करते हैं तो 10 जुलाई के दिन बिहार के भागों पर दिन और रात के अधिकतम तापमान में लगभग दोस्तों 2 से लेकर 3 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर में इजाफा हो सकता है। 11 जुलाई के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। 11 जुलाई के दिन क्या कुछ मौसमी परिस्थितियों में बदलाव देखने को मिल सकता है। 11 जुलाई के दिन फिर से एक बार बिहार के भागों पर बारिश की संभावनाएं और बारिश की तीव्रता में कमी आने की आशंका है। इसके पीछे का कारण यह है कि जो मानसून की अक्षय रेखा है उसका पूर्वी सिरा बिहार के भागों पर बिल्कुल भी सक्रिय नहीं है, वो झारखंड और छत्तीसगढ़ के भागों पर बना हुआ है। तो नमी वाली हवाओं में कमी देखने को मिल रही है, जिसके चलते बिहार के क्षेत्रों पर मानसून सीजन में भी सूखाग्रस्त जैसी स्थिति देखी जा सकती है। फिर भी कई भागों पर हल्की वर्षा होने की आशंका है। गया, नवादा, कैमूर, भोजपुर, पटना, नालंदा, कटिहार, भागलपुर, बांका, पूर्णिया के आसपास के भागों पर हल्के बादलों की आवाजाही के बीच हल्की वर्षा होने की उम्मीद है। तेज बारिश के आसार दूर दूर तक नहीं है। और जो नेपाल से सटे हुए क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों पर मौसम पूरी तरीके से साफ रहेगा। दोस्तों 12 जुलाई के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों 12 जुलाई के दिन भी बिहार के मौसम में कोई खास परिवर्तन देखा नहीं जा रहा है। सिमिलर कंडीशन बनी हुई है। एक बड़े पैमाने पर मौसम साफ है। देखिए मौसम साफ रहने के कई कारण हैं। सबसे पहला कारण यह है कि जो भी चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी में बन रहा है वो बिहार की तरफ ना जाकर और राज्यों की तरफ पहुंच रहा है। अगर एक भी सिस्टम बिहार की तरफ पहुंचता है तो दोस्तों भारी से बहुत भारी बारिश और मूसलाधार भारी बारिश होने की आशंका देखने को मिलेगी। अनुमान के मुताबिक दोस्तों जुलाई के लास्ट में एक मजबूत सिस्टम पहुंच सकता है। देखा जाए तो 12 जुलाई के दिन गोपालगंज से लेकर सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, दरभंगा, समस्तीपुर, सहरसा, मधेपुरा सभी भागों पर मौसम साफ रहेगा। और जो नेपाल से सटे हुए क्षेत्र हैं इन क्षेत्रों पर भी शुष्क मौसम देखने को मिल सकता है। अब हम तापमान के बारे में बात करते हैं तो 12 जुलाई के दिन बिहार के भागों पर दिन और रात के अधिकतम तापमान में लगभग 1 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा होगा। 13 जुलाई के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। 13 जुलाई के दिन बिहार के मौसम में तेजी से परिवर्तन और उतार चढ़ाव देखे जा सकते हैं। इसके पीछे का कारण यह है कि दोस्तों जो मॉइस्चर का प्रभाव है वो बिहार के भागों पर देखने को मिलेगा, जिसके चलते बिहार के कई हिस्सों पर झमाझम बारिश का दौर निरंतर देखने को मिल सकता है। चाहे उत्तरी बिहार के हिस्से हों या फिर मध्य पूर्वी पश्चिमी बिहार के हिस्से हों, सभी भागों पर दोस्तों झमाझम बारिश का दौर देखने को मिलेगा, क्योंकि मानसून का पूर्वी सिरा मानसून की अक्षय रेखा का पूर्वी सिरा बिहार की तरफ खिसक चुका है, जिसके चलते पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, श्योपुर के आसपास के भागों पर बादलों की उमड़ घुमड़ के साथ मध्यम से तेज बारिश होगी। लेकिन पूर्वी बिहार के हिस्सों की तरफ देखा जाए तो पूर्वी बिहार के भागों पर मौसम पूरी तरीके से परिवर्तन है। झमाझम बारिश का सिलसिला पूर्वी बिहार के भागों पर देखने को मिल सकता है दोस्तों। और लगातार बिहार के क्षेत्रों के मौसम में
तेज़ी से परिवर्तन देखे जा सकते हैं। अभी तक दोस्तों हम आप सभी लोगों से सिर्फ बारिश से संबंधित जानकारी के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन अब हम बात करेंगे कि 13 जुलाई के दिन बिहार के क्षेत्रों पर दिन का अधिकतम तापमान कितना रहेगा और किन भागों पर सबसे अधिक टेम्परेचर रहने की आशंका है। सबसे अधिक टेम्परेचर दोस्तों बिहार के जो मध्य ज़िले हैं, सिवान, सारण से लेकर पटना, गया, नवादा, कैमूर, इन भागों पर दिन का अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस के आसपास रिकॉर्ड किया जाएगा। सबसे कम तापमान कटिहार, भागलपुर, बांका, पूर्णिया यानी पूर्वी बिहार के भागों पर सबसे कम तापमान रहेगा लगभग 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास। पूर्वी बिहार के भागों पर टेम्परेचर रहेगा। रात के न्यूनतम तापमान के बारे में बात करते हैं तो 13 जुलाई के दिन बिहार के भागों पर रात का न्यूनतम तापमान भी लगभग 33 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच सकता है। दोस्तों 14 जुलाई के मौसम के बारे में अब हम बात करने वाले हैं कि 14 जुलाई के दिन क्या कुछ मौसम में बदलाव आने की आशंका है। 14 जुलाई के दिन देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून की सक्रियता बिहार के भागों पर देखी जा सकती है। एक बड़े भागों पर झमाझम बारिश का सिलसिला देखने को मिल सकता है, लेकिन दोस्तों भारी बारिश के आसार तो 14 जुलाई के दिन बिहार के भागों पर नहीं है। फिर भी हल्की से लेकर मध्यम बौछारें पड़ सकती हैं। पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका के भागों पर हल्के बादलों की आवाजाही के बीच हल्की वर्षा होने की संभावना है। इसी के बीच दोस्तों कई क्षेत्रों पर मुख्य रूप से मौसम भी साफ रहेगा। गया, नवादा से लेकर बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा के क्षेत्रों पर मौसम साफ बना रहेगा दोस्तों। और जो नेपाल से सटे हुए इलाके हैं, इन क्षेत्रों पर भी गरज चमक के साथ मध्यम से तेज बारिश होने की आशंका देखी जा सकती है और निरंतर वेदर सिस्टम भी बनते रहेंगे। अभी तक दोस्तों हम आप सभी लोगों से सिर्फ बारिश से संबंधित जानकारियों के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन अब हम बात करेंगे कि 14 जुलाई के दिन बिहार के भागों पर दिन का अधिकतम तापमान कितना रहेगा और किन भागों पर सबसे अधिक टेम्परेचर रहने की आशंका है। सबसे अधिक टेम्परेचर देखा जाए तो बिहार के जो मध्य ज़िले हैं, पश्चिमी ज़िले, रोहतास से लेकर औरंगाबाद, गया, नवादा, बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा, इन भागों पर दिन का अधिकतम तापमान 38 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंचेगा। उमस भरी गर्मी लोगों को परेशान कर सकती है और बाकी अधिकांश भागों पर सामान्य स्तर तक टेम्परेचर रहेंगे। और गोपालगंज से लेकर सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, दरभंगा, समस्तीपुर, सहरसा, मधेपुरा के भागों पर भी दिन का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंचेगा। पूर्वी बिहार के भागों पर भी सामान्य स्तर का टेम्परेचर रहने के आसार बने हुए हैं। दोस्तों आप सभी लोगों से हम निवेदन करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।